तुम्हें आखिरकार पेन समझ आने लगा है। जब तक तुम खुद उस पेन को महसूस नहीं करते, तुम किसी और के पेन को समझ नहीं पाओगे। और अगर उन्हें समझ भी जाओ तो तुम कभी उनसे सहमत नहीं हो पाओगे। और यही सच है। किसी अपने को खोने के बाद हर किसी को एक जैसा ही दर्द होता है। इंसान चाहे लाख कोशिश कर ले, फिर भी एक दूसरे को समझ नहीं सकते और ना ही कभी समझ पाएंगे। इस वक्त हम ऐसे ही चक्र में जी रहे हैं। भविष्य में भी वही होगा जो अतीत में हुआ था। हम एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाएंगे। इसलिए मैंने अकात्सुकी को बनाया था कि नफरत के इस चक्र को तोड़ा जा सके।